हेलो दोस्तों। तो कैसे हैं आप लोग। दोस्तों बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल एंटिक कंप्यूटर स्टोर में। दोस्तों आज की वीडियो में हम बिल्ड करेंगे एक बजट गेमिंग सीपीयू जो कि है एमडी की तरफ से। तो दोस्तों मेरे एक कस्टमर ने उन्होंने यूट्यूब वीडियोस के लिए पीसी को बिल्ड करवाया है। उनका यूट्यूब का चैनल है, 10 से 15 मिनट की वीडियोस वो बनाते हैं और कुछ हल्की फुल्की गेमिंग उस पर करेंगे। तो दोस्तों आज जो हमने सीपीयू बिल्ड किया वो एक लो बजट गेमिंग सीपीयू होगा। इसमें आप आसानी से गेमिंग कर सकते हैं, वीडियो एडिटिंग कर सकते हैं। तो दोस्तों आज जो हम पीसी बिल्ड करने वाले हैं इसकी कॉस्ट है 21,000 रुपये। 21,000 रुपीज़ में पूरा सीपीयू बनके कंप्लीट होगा। तो आइए दोस्तों देखते हैं कि हमने कौन कौन से पार्ट्स इस बिल्ड में इस्तेमाल किए हैं, उनकी टेक्निकल डिटेल्स क्या होगी, फीचर्स क्या होगी, कॉस्ट क्या होगी। इसके बाद हम इसे असेंबल करेंगे और असेंबल करने के बाद कुछ गेम प्लेस पे करके हम देखेंगे। तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहला जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक मदरबोर्ड। तो जो मदरबोर्ड हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है गीगाबाइट की तरफ से आने वाला A320MH, जो कि एक A320 चिपसेट का बेसिक लेवल का एंट्री लेवल का मदरबोर्ड रहता है। बहुत बढ़िया रहता है बजट गेमर्स के लिए। फॉर एग्जाम्पल अगर आप कोई 3200G या 3400G या फिर 2200G का गेमिंग सीपीयू बना रहे हैं, वीडियो एडिटिंग सीपीयू बना रहे हैं, तो उसके लिए बहुत शानदार ये रहेगा। तो दोस्तों अगर आप इस मदरबोर्ड के बारे में ज़्यादा जानना चाहते हैं तो हमारा रिव्यू वीडियो देख सकते हैं। हमने इस मदरबोर्ड पे ऑलरेडी एक वीडियो बनाया हुआ है। तो दोस्तों ये जो मदरबोर्ड की कॉस्ट है वो है 4,300 रुपये। 4,300 में बोर्ड आपको अभी मिल जाएगा। तो दोस्तों नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है प्रोसेसर। तो जो प्रोसेसर हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है एमडी की तरफ से आने वाला Ryzen 3 3200G 3200G वाला हमने एक प्रोसेसर इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है, जो कि वेगा ग्राफिक्स के साथ में आता है, वेगा 8 ग्राफिक्स के साथ में आता है। इसमें आपको ग्राफिक्स कार्ड नहीं लगाना पड़ता है। तो दोस्तों एक 4 कोर 4 थ्रेड का प्रोसेसर रहता है, बहुत शानदार रहता है बजट गेमर्स के लिए। अगर आप कोई बजट गेमिंग वाला सीपीयू बना रहे हैं तो आप इस वाले प्रोसेसर का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिसमें आपको ग्राफिक्स कार्ड भी नहीं लगाना पड़ता है। बहुत आसानी से आप इसमें गेमिंग कर लेते हैं। तो दोस्तों ये जो प्रोसेसर की कॉस्ट है वो है अभी 8,400 रुपये। 8,400 में ये प्रोसेसर अभी आपको मिल जाएगा। तो नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है एक रैम। तो रैम जो हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया है वो है G-Skill की तरफ से आने वाली 3000 मेगाहर्ट्ज की सिंगल स्टिक की 8GB की रैम हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है, 3000 मेगाहर्ट्ज की, जो कि बहुत शानदार रहेगी, अच्छे से परफॉर्म करेगी इस बिल्ड के साथ में। तो दोस्तों यहाँ पर इस रैम की जो कॉस्ट है वो है 3,800 रुपये। 3,800 में रैम आपको मिल जाएगी। तो अगला जो कंपोनेंट है बिल्ड का एक हार्ड डिस्क। तो जो हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है वो सीगेट की तरफ से आने वाली बरगुड़ा ग्रीन 1 टेराबाइट की 1000GB की वाली हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की है, जो कि 7,200 RPM की है और बहुत अच्छे से परफॉर्म करेगी। तो दोस्तों ये जो हार्ड डिस्क की कॉस्ट है वो है 3,500 रुपये। 3,500 में ये वाली हार्ड डिस्क अभी आपको मिल जाएगी। तो नेक्स्ट जो कंपोनेंट है बिल्ड का वो है कैबिनेट और एसएमपीस। तो यहाँ पर हमने जो कैबिनेट एसएमपीस इस बिल्ड में इस्तेमाल किया वो है फ्रेंटिक की तरफ से आने वाला एंट्री लेवल के जो कैबिनेट एसएमपीस आते हैं नॉर्मल पीसी के लिए, वो वाले हमने कैबिनेट यहाँ पे एसएमपीस इस्तेमाल किए हैं। तो जो एसएमपीस है वो है 450 वाट का फ्रॉम फ्रेंटेक, और फ्रेंटेक का ही हमने कैबिनेट इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों जैसे मैंने आपको बताया था हमारा बजट बहुत कम था इस पीसी के लिए, तो हमने यहाँ पे ज़्यादा कोई गेमिंग वाला कैबिनेट और गेमिंग एसएमपीस इस्तेमाल नहीं किया, एक सिंपल सा बेसिक कैबिनेट और एसएमपीस इस्तेमाल किया है। तो दोस्तों हमने देख लिया है कि हमने कौन कौन से पार्ट्स इस बिल्ड में इस्तेमाल किए हैं। तो आइए दोस्तों अब हम इस पीसी को असेंबल करते हैं और असेंबल करने के बाद देखते हैं कि कैसा दिख रहा है, इसकी परफॉर्मेंस कैसी है और इस पर कुछ गेम प्ले करके हम देखते हैं। तो आइए दोस्तों देखते हैं।
Yeah, he's a real pro at smacking demons around. That's why I built him that well-functioning arm. To kick demon ass. Hey, Psycho! Watch the merchandise! Hey, stop bitching and take cover. Really getting the hang of this new toy. Maximum multiplier. We're through. And I made things more exciting. Sound so down, little guy. Fire teams are built for excitement. Just exposed a solar fuel cell. She grabbed it. That's what I would have done. It's not what anyone should have done.
We're through. And I made things more exciting. Sound so down, little guy. Fire teams are built for excitement. That tank just exposed a solar fuel cell. तो दोस्तों जैसा कि आपने देख लिया है, हमने इस पीसी को असेंबल कर लिया। असेंबल करने के बाद बहुत बढ़िया ये लग रहा है। सिंपल सा एक कैबिनेट हमने इस्तेमाल किया, तो सिंपल सा पीसी आज हमने बनाया है, लेकिन इसकी जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ही शानदार है। इसकी परफॉर्मेंस बहुत ही अच्छी है। हमने इस पर गेम प्ले करके देख लिया, काफ़ी सारे और बहुत अच्छे से इस पर गेम चल रहे हैं। तो दोस्तों भले ही हमने इस पीसी में कोई गेमिंग कैबिनेट या गेमिंग एसएमपी इस्तेमाल ना किया हो, लेकिन आज बहुत अच्छा एक शानदार लो बजट वाला हमने गेमिंग सीपीयू बनाया, जिसमें बहुत आसानी से आप गेमिंग कर लेंगे। अगर आपका बजट बहुत कम है, 20 से 21 हज़ार रुपये का आपका बजट, तो आप सेम टू सेम ये वाला पीसी बिल्ड कर सकते हैं, जो कि बहुत आसानी से आपकी गेमिंग और वीडियो एडिटिंग करा देगा। तो दोस्तों अगर आप भी ये वाला पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, परचेस करना चाहते हैं, खरीदना चाहते हैं, तो हमें कांटेक्ट कर सकते हैं। आप कहीं भी रहते हैं इंडिया के अंदर, आप हमें ऑर्डर दे सकते हैं, हम आपके घर पे ये पीसी डिलीवर्ड करवा देंगे विद इन 7 डेज। तो दोस्तों आप बात करते हैं कॉस्ट की, जो कंपोनेंट हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उनकी कॉस्ट कितनी है। तो दोस्तों जो मदरबोर्ड की कॉस्ट है वो है 4300 रुपये, 4300 में बोर्ड आपको मिल जाएगा। और जो प्रोसेसर हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल किया उसकी कॉस्ट है 8400 रुपये, 8400 में आपको प्रोसेसर मिल जाएगा। और जो रैम हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की उसकी कॉस्ट है 3800 रुपये, 3800 में आपको रैम मिल जाएगी। और जो हार्ड डिस्क हमने इस बिल्ड में इस्तेमाल की उसकी कॉस्ट है 3500 रुपये, 3500 में आपको हार्ड डिस्क मिल जाएगी। और जो कैबिनेट एसएमपी की कॉस्ट है वो है 1200 रुपये, 1200 रुपये में आपको ये कैबिनेट एसएमपी मिल जाएगा। जो टोटल सीपीयू की कॉस्ट है वो है 21,000 रुपये, 21,000 रुपीज़ में पूरा सीपीयू बनके कंप्लीट हुआ है। तो दोस्तों अगर आप भी कोई पीसी बिल्ड करना चाहते हैं, कोई गेमिंग पीसी, कोई वीडियो एडिटिंग पीसी या किसी भी तरह का आप कोई कंप्यूटर खरीदना चाहते हैं, तो हमें कांटेक्ट कर सकते हैं, हमें कॉल कर सकते हैं, हमें व्हाट्सअप कर सकते हैं, या फिर हमारी वेबसाइट www.ondoorcomputer.com पर विजिट कर सकते हैं। या फिर अगर आप भोपाल में रहते हैं तो हमारे स्टोर पर विजिट कर सकते हैं, जो कि लोकेटेड है लालघाटी स्क्वायर भोपाल पर। तो दोस्तों अगर आप भोपाल में नहीं रहते हैं, किसी भी कोने में रहते हैं, भारत के किसी भी कोने में, इंडिया के किसी भी कोने में रहते हैं, तो आप हमें ऑर्डर दे सकते हैं, हम आपको आपका पीसी पूरा कंप्लीट करके आपके घर पर डिलीवर करा देंगे। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया तो आप इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। ऐसी तरह की वीडियोस और भी देखना चाहते हैं कंप्यूटर के बारे में, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। थैंक यू, धन्यवाद।